हेलो दोस्तों, आज मेरे पास एक सुपर स्प्लेंडर एक बाइक आया हुआ है मेरा शॉप में। और अभी फाइनली एक प्रॉब्लम लेके आया हुआ है कस्टमर ने मेरे पास। और अभी गाड़ी फाइनली मैं चलाया और चला के मैंने देखा गाड़ी का थोड़ा काम गाड़ी में है कराना है। और आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। आप लोग देख सकते हैं ये सुपर स्प्लेंडर ओल्ड मॉडल का बाइक है, ये हीरो कंपनी का है। और अभी फाइनली मैं गाड़ी स्टार्ट करने के लिए जा रहा हूँ। इसका साउंड क्वालिटी गाड़ी का अच्छा नहीं है, आप लोग सुन सकते हैं। इंजन का साउंड पूरा घटा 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 करके आ रहा है। इसका टाइमिंग चेन और रोकर पूरा मैं खोलने वाला हूँ। आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। और दूसरा भी काम है, गाड़ी का ब्रेक शू भी नहीं है। अभी फाइनली सभी काम मैं करने वाला हूँ। आप लोग मेरा वीडियो में आप लोग जुड़ा रहिए। मैं अभी गाड़ी पूरा खोलने वाला हूँ। मैंने ड्रेन दे दिया और आप लोग देख सकते हैं मोबिल बिल्कुल भी गाड़ी में मोबिल नहीं है। और अभी फाइनली गाड़ी खोलना पड़ेगा। और 1-2 दिन चलाया तो गाड़ी सीज हो जाता था। अभी फाइनली कस्टमर मेरा पास लेके आया और गाड़ी अभी देख सकते हैं मोबिल थोड़ा भी नहीं है। 50 ग्राम भी मोबिल इसमें आया नहीं है गाड़ी में। और मोबिल पूरा गाड़ी में नहीं था। और कस्टमर अच्छा टाइम मिला के मेरा पास लेके आया। और इधर भाई साहब अभी बैठा है, आप लोग देख सकते हैं। और इन्हीं भाई साहब का गाड़ी है। अभी मैं फाइनली गाड़ी रेडी करने वाला हूँ, आप लोग जुड़ा रहिए। चलो दोस्तों, मैंने पूरा गाड़ी का टाइमिंग सेट पूरा बाहर निकाल दिया और आप लोग देख सकता है। और इसका टाइमिंग चेन पूरा लंबा हो गया था, आप लोग मेरा हाथ में देख सकता है। और अभी टाइमिंग चेन फाइनली बदलना है। और इसका रोकर थोड़ा साउंड आ रहा है, इसमें वो सॉल्ट हो जाएगा। इसमें मैं रेडी कर दूंगा गाड़ी। और फाइनली अभी टाइमिंग चेन इसमें अटैच करना है और इसमें मोबिल वगैरह सब भी इसमें डालना है गाड़ी में। और इसका साउंड क्वालिटी इतना अच्छा नहीं था गाड़ी का। और कस्टमर मेरे पास लेके आया और फाइनली गाड़ी पूरा खोल दिया। और खोलने का साथ में पूरा देखा तो पूरा टाइमिंग चेन पूरा लंबा हो गया था। और अभी फाइनली नया टाइमिंग चेन इसमें इंस्टॉल करूँगा मैं। और आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। मैं टाइमिंग चेन रोलन कंपनी का इंस्टॉल करने वाला हूँ इसमें। और रोलन कंपनी का इसमें बेहतर रहता है और साउंड क्वालिटी के लिए अच्छा रहता है गाड़ी के लिए। और कोई इशू नहीं आता है, वो जल्दी से लंबा भी नहीं होता है और जल्दी से उसका साउंड वगैरह कुछ भी नहीं आता है। और फाइनली गाड़ी चलते रहता है। आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। हेलो दोस्तों, मैंने रोलन कंपनी का इसका टाइमिंग चेन ले लिया। और ये आप लोग देख सकते हैं, ये रोलन कंपनी का है। और ये इसमें लिखा हुआ है ये सुपर स्प्लेंडर बोल के, सुपर स्प्लेंडर ग्लैमर। और एक्टिवा 125 सीसी में भी हो जाएगा ये टाइमिंग चेन। और दूसरा बाइक में भी होता है ये सुपर स्प्लेंडर और ग्लैमर के लिए बेहतर है। और मैं इसी को अभी इंस्टॉल करने वाला हूँ गाड़ी में। आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। और जितना मैंने गाड़ी खोला है, अभी सभी गाड़ी पार्ट वगैरह सभी मैं अच्छा से फिट करने वाला हूँ। और टाइमिंग चेन अभी मैं फिट करने वाला हूँ, आप लोग जुड़ा रहिए। हेलो दोस्तों, मैंने टाइमिंग चेन अंदर ले लिया और इधर में भी अंदर ले लिया। और ये पुराना वाला टाइमिंग चेन है। पुराना वाला ये टाइमिंग चेन पूरा लंबा हो गया था और गाड़ी से निकाल दिया। और इसका टाइमिंग चेन का बहुत ज़्यादा साउंड है गाड़ी में, झरझर करके आ रहा है। और इसमें अभी मैं फिट करने वाला हूँ। और टाइमिंग में कैसा रखता हूँ, आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। मैं पहले भी गाड़ी बना चुका हूँ, 2-3 गाड़ी, ग्लैमर हो सुपर स्प्लेंडर कोई भी गाड़ी का टाइमिंग एक ही जैसा रहता है, ग्लैमर सुपर स्प्लेंडर का, आप लोग दे सकता है। और मैंने अभी फाइनली टाइमिंग चेन अटैच करने के लिए जा रहा हूँ, आप लोग जुड़ा रहिए। हेलो दोस्तों, मैंने टाइमिंग मिला दिया और अभी आप लोग टाइमिंग दे सकता है। मैंने पहले भी दूसरा गाड़ी का दिखाया था। और ये जो आप लोग देख पा रहे हैं, इसमें एक मार्क है और ये मैग्नेट का मार्क है। और ऊपर में भी है, इसमें टी वगैरह सभी इसमें लिखा है। ये तो वो कैचिंग का साथ आएगा। और अभी जो मैं टाइमिंग इसमें मिला दिया गाड़ी में, ये जो मार्क है आप लोग देख पा रहे हैं, ये मार्क इसमें भी एक कैचिंग में एक डॉट है, ये आप लोग देख पा रहे हैं, इसमें एक डॉट है। ये डॉट और ये मार्क दोनों आमने सामने रखा। और इधर आप लोग देख पा रहे हैं, ये जो आप लोग देख पा रहे हैं, ये इस पॉकेट में एक डॉट है, ये डॉट। और इधर आप लोग देख पा रहे हैं, ये कैचिंग में एक डॉट है, इसी जगह में एक डॉट है, मेरा उंगली का निशान में एक डॉट है कैचिंग में। ये दोनों आमने सामने रखा। और अभी फाइनली टाइमिंग मिल चुका है गाड़ी का। और गाड़ी एक ही किक से गाड़ी स्टार्ट हो जाएगा।
और अभी जो इसमें जो पिस्टन है, पिस्टन अभी टॉप में है, आप लोग देख सकते हैं। मैं पिस्टन अभी कैसा आप लोगों को दिखाता हूँ, आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। मैं इधर टाइमिंग मेरा हो चुका है। इधर आप लोग देख सकते हैं मैंने प्लाक मैंने निकाल दिया और अभी मैं एक स्पेस एक डाल रहा हूँ इसमें अभी पिस्टन इसमें आ रहा है। आप लोग देख सकते हैं इसमें पिस्टन अभी टाच हो रहा है और पिस्टन मैंने मैग्नेट इधर उधर घुमा रहा हूँ। पिस्टन अभी अंदर ऊपर नीचे हो रहा है। मैंने टाइमिंग मैंने ऐसा ही मिलाता हूँ और टाइमिंग मेरा अभी परफेक्ट है गाड़ी में। आप लोग मेरा टाइमिंग मैंने अच्छा तरीके से मैंने मिला दिया गाड़ी का और टाइमिंग चेन भी अभी टाइट हो चुका है। और अभी फाइनली इसमें 2 नट अभी लगाना है और इसमें जितना मैंने प्रोसेस खोला था सभी प्रोसेस में फाइनली मैं अच्छा तरीके से मैं फिट करने वाला हूँ। आप लोग जुड़ा रहिए। हेलो दोस्तों, मैंने पूरा जितना सामान मैंने खोल दिया था गाड़ी का और फाइनली मैंने गाड़ी का सामान मैंने फिट कर दिया और जितना इसका कवर वगैरह और इसका और सभी पार्ट मैंने अच्छा से मैंने साफ़ सफाई करके मैंने सभी पार्ट मैंने फिट कर दिया। टाइमिंग चेन वगैरह सभी मैंने नया डाल दिया। और गाड़ी में एक्चुअली प्रॉब्लम हुआ था, इसका टाइमिंग चेन का साउंड बहुत ज़्यादा आ रहा था और गाड़ी में मोबिल भी नहीं था। और अभी गाड़ी में मैं मोबिल इधर 1 लीटर मोबिल है और मोबिल अभी मैं डालने वाला हूँ गाड़ी में, आप लोग दे सकता है। और गाड़ी मोबिल डाल के गाड़ी फाइनली स्टार्ट करना है और इधर भी ढक्कन वगैरह पूरा खोल के रखा है गाड़ी का, आप लोग दे सकता है। और अभी इसका प्रॉब्लम सॉल्व आउट हुआ कि नहीं हुआ चेक करना है गाड़ी चला के। आप लोग जुड़ा रहिए मेरा वीडियो में। हेलो दोस्तों, मैंने सभी काम मैंने फाइनली मैंने कर दिया और गाड़ी अभी फाइनली स्टार्ट करना है और आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। अभी मैं जस्ट गाड़ी स्टार्ट करने के लिए जा रहा हूँ, आप लोग दे सकते हैं। मैंने चाबी ऑन कर दिया, इधर न्यूट्रल लाइट आ रहा है इसमें। गाड़ी अभी सेल्फ बटन में प्रेस कर रहा हूँ। गाड़ी स्टार्ट हो चुका है और अभी इसका साउंड क्वालिटी थोड़ा बेहतर आया हुआ है और इसका साउंड का कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी जो पहले जो घट जो साउंड था वो साउंड बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, मर चुका है वो साउंड। अभी इसमें ऑयल अभी इसमें आ रहा है, आप लोग देख सकते हैं इसमें ऑयल भी आ रहा है चिड़कनी। जो पहले जो साउंड आ रहा था इसमें वो साउंड वो ऑयल नहीं आ रहा था और अभी जो ऑयल आ रहा है इसका साउंड भी अभी बंद हो चुका है। और इसका साउंड क्वालिटी टाइमिंग चेन का जो आवाज़ था वो टाइमिंग चेन का आवाज़ पूरा फाइनली ख़त्म हो चुका है। अभी गाड़ी चलाने के लिए अच्छा रहेगा और आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। अभी फाइनली गाड़ी रेडी हो चुका है और इसका अभी साउंड क्वालिटी पूरा बहुत अच्छा आया है। गाड़ी का साउंड कोई इंजन का साउंड ही नहीं है गाड़ी में और गाड़ी गुड्डू गुड्डू करके साउंड आ रहा है। और अभी गाड़ी फाइनली रेडी हो चुका है। इसका जो प्रॉब्लम था टाइमिंग चेन का जो प्रॉब्लम था और गाड़ी में मोबिल भी नहीं था गाड़ी में, और सभी मैंने अच्छा से मैंने गाड़ी का काम मैंने कर दिया और फाइनली गाड़ी रेडी हो चुका है। और गाड़ी अभी चेन थोड़ा एडजस्ट करना है, पीछे का चेन, और चेन एडजस्ट कर दिया तो गाड़ी हो जाएगा। और इसमें ब्रेक शू डालना है, नया ब्रेक शू, और नया ब्रेक शू अभी खुलने के लिए जा रहा है। आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। मैंने व्हील मैंने खोल दिया और इसका ब्रेक शू अभी चेंज कराना है। आप लोग देख सकते हैं इसका ब्रेक शू पूरा खींच चुका है और इसका स्प्रिंग भी नहीं है, एक ये पूरा टूट चुका है। और कस्टमर ऐसा ही चला रहा है और ऐसा कौन मैकेनिक ने ऐसा मार करके चारों तरफ मार कर दिया है ब्रेक शू का अंदर, आप लोग देख सकते हैं। तो देख सकता है ये ब्रेक शू पूरा, इसमें लेदर कुछ भी नहीं है, ये लेदर पूरा घिस चुका है और ब्रेक बहुत कमती गाड़ी में पकड़ रहे हैं। और अभी फाइनली मैं जेन्युइन पार्ट में यूज़ कर रहा हूँ गाड़ी का अंदर में, वो दे सकता है। ये अच्छा से मैं साफ़ सफाई करके मैं ब्रेक शू इसमें नया ब्रेक शू अभी फिट करना है। आप लोग जुड़ा रहिए। मैंने हीरो का मैंने जेन्युइन पार्ट ले लिया, इसमें जेन्युइन पार्ट लिखा हुआ है और इसमें स्कैन भी कर सकता है और इसमें पार्ट नंबर इसमें दिया हुआ है ब्रेक शू का। और ये 290 का है ब्रेक शू, ये जेन्युइन का है। ये जेन्युइन में डिस्काउंट नहीं देता है कस्टमर को। और अभी फाइनली ये अभी लगाना है ब्रेक शू, आप लोग दे सकता है। ये आप लोग दे सकते हैं इसका नया ब्रेक शू में कितना लेदर है और ये पुराना वाला है और पुराना वाला में कुछ भी लेदर कुछ भी नहीं है। और ये कौन सा कंपनी है, SK का कंपनी है, ये लोकल कंपनी डाला हुआ है। और ये इसमें लिखा है मिडिल इंडिया बोल के लिखा हुआ है, आप लोग दे सकता है। और इसमें 1 नंबर 2 नंबर पार्ट ऐसा है।
और ये जेन्युइन पार्ट है और अभी मैं फिट करने वाला हूँ, आप लोग जुड़ा रहिए। मैंने नया ब्रेक शू मैंने इसमें फिट कर दिया और इधर ये पुराना ब्रेक शू है, आप लोग देख सकते हैं। और अभी गाड़ी में फिट करना है। इधर गाड़ी मैंने खोल के रखा हूँ और ये प्रॉब्लम लेके आया था कस्टमर ने मेरा पास, और अभी मैंने जो भी प्रॉब्लम था मैंने सभी सॉर्ट आउट कर दिया और मोबिल वगैरह सभी मैंने इंजन में डाल दिया। और इसका टाइमिंग चेन का बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रहा था, मैंने टाइमिंग चेन भी रिप्लेस कर दिया। इधर टाइमिंग चेन पड़ा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। और अभी सभी काम मैंने अच्छा से मैंने कर दिया। आप लोग जुड़ा रहिए मेरा वीडियो में। मैंने व्हील मैंने डाल दिया और ब्रेक शू भी मैंने अच्छा से मैंने फिट कर दिया और सभी काम गाड़ी का हो चुका है फाइनली। अभी गाड़ी अभी चला के कस्टमर को हैंडओवर करना है। आप लोग मेरा वीडियो जुड़ा रहिए। और मैं अभी गाड़ी चला के फाइनली मैं आने वाला हूँ और कस्टमर भी चला के देखेगा। और गाड़ी फाइनली जो प्रॉब्लम लेके आया था कस्टमर ने, वो सभी प्रॉब्लम मैंने सॉर्ट आउट कर दिया और गाड़ी अभी चलाना है। अभी गाड़ी फाइनली चला के लेके आया और अभी गाड़ी का साउंड अभी सुन सकता है। इसमें साउंड वगैरह कुछ भी नहीं है, इंजन में सभी ख़त्म हो चुका है साउंड। और जो भी प्रॉब्लम लेके आया था वो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो गया और कस्टमर भाई इधर बैठा हुआ है, अभी गाड़ी लेके जाएगा। और अभी मेरा यूट्यूब चैनल है B2 बाइक सर्विस सेंटर बोल के, उसमें जाके आप लोग कोई भी गाड़ी का वीडियो वगैरह आप लोग को मिल जाएगा अपलोड। और मेरा काम भी आप लोगों को पास शेयर रहेगा, देखने के लिए मिल जाएगा वीडियो। और आप लोग मेरा चैनल को आप लोग सपोर्ट कीजिए, फॉलो कीजिए, शेयर कीजिए। और नेक्स्ट पार्ट में और नेक्स्ट गाड़ी जो भी गाड़ी आता है नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों का पास में मिलता हूँ। आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। थैंक यू।